एक बार घोर अंधकार फैल गया, क्योंकि नकारात्मक शक्तियां नगर को भयभीत कर रही थीं। तब शिव ने अपने बाल स्वरूप से बाटुक भैरव को प्रकट किया। छोटे बालक के रूप में वे दिखाई दिए, पर उनकी आंखों में अपार शक्ति थी। उन्होंने राक्षसी शक्तियों को एक एक कर नष्ट किया और काशी की रक्षा की। भक्तों ने उन्हें दूध और मिठाई अर्पित की, जिससे वे प्रसन्न हुए। कहा जाता है कि जो बालक भैरव का सच्चे मन से स्मरण करता है, उसे भय, रोग और बाधाओं से मुक्ति मिलती है। तभी से काशी में बाटुक भैरव की पूजा होती है।